हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब खैर खुरियत से होंगे। तो जो मेरे नए फ्रेंड्स हैं वो मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें। तो फ्रेंड्स, आज के व्लॉग में आपको बहुत मज़ा आने वाला है, क्योंकि मेरे फ्रेंड्स काफ़ी दिनों के मेरे पीछे चढ़े हुए थे कि आप शहर का भी रुख करें, क्यों गांव के अंदर ही आप घुस गए हो। तो हमने सोचा कि आज डस्के के अंदर जाते हैं। डस्के के अंदर एक रेस्टोरेंट है, वहाँ पे चप्पल कबाब बहुत ज़्यादा मशहूर हैं और उनके बहुत मज़ेदार होते हैं। तो मैंने सोचा क्यों ना आज वहाँ का फ्रेंड्स को विजिट भी करवाया जाए और वहाँ पे सैर करवाया जाए। तो फ्रेंड्स, ये हूँ मैं और ये है मेरा दोस्त। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं सब? खैरियत से हैं? तो आज हम जा रहे हैं वहाँ पे चप्पल कबाब कैसे वहाँ पे बनते हैं वो मैं आपको ये भी दिखाऊंगा, और वहाँ पे हम चप्पल कबाब खाएंगे भी इंशाल्लाह और वो भी दिखाएंगे। आज बहुत ज़्यादा मज़ा आने वाला है इस व्लॉग में, तो मेरे साथ रहिएगा। पे तो चल के करना हूँ आपसे वहाँ पे बात, तो चले अब चलें वहाँ। फ्रेंड्स, अभी हम आप देख सकते हैं ये पहुंच चुके हैं वरसाल की। ये समड़ियाल डस्का रोड है, पीछे आप देख सकते हैं। अब यहाँ से हम सीधा जाएंगे डस्का की तरफ, तो चले हम चलते हैं वहाँ। अब आगे की तरफ जा रहे हैं, मैं तेल डलवा रहा हूँ, तो चल के वहाँ पे करता हूँ। अभी हम चलते हैं डस्का की तरफ। आइए, ये बाहर ही थके ने हो मुंडा बिल्कुल थके ना उल्ला क्या कर मैंने नवाओ तो फ्रेंड्स, अभी हम पहुँच गए आदम की। ये आदम की अड्डा है, देख सकते हैं आप। यहाँ से जामगीर की तरफ भी जाया जा सकता है, यहाँ से समड़ियाल की तरफ भी, और डस्का की तरफ से दूसरी जिस तरफ हम जा रहे हैं। और ये दूसरा ये कंडन से आल की तरफ चल रहा है। हम पहुंच गए हैं यहाँ। मैंने आपको बोला था डस्के के अंदर बहुत मशहूर है इनका रेस्टोरेंट है, छोटा सा। और ये देख सकते हैं मेरे पीछे ये निकल रहे हैं चप्पल कबाब, और अभी मैं आपको दिखाता हूँ किस तरह से ये निकलते हैं और किस तरह से ये बनाते हैं, और हम अंदर खाएंगे भी। तो अभी ये दिखाता हूँ मैं आपको। ये देखें, ये निकल रहे हैं। और ये देखें, क्या हाल है खान भाई? ठीक ठाक हैं खान भाई? ये किस चीज़ के बनते हैं ज़रा बताएँगे आप? ये बड़े गोश्त का बनाता है। बड़े गोश्त का। और इसमें क्या क्या डलता है? इसमें जीरा, अनारदाना, गरम मसाला, हरी मिर्च, अदरक। तो एक दिन में आपका कितना जो है वो गोश्त यूज़ हो जाता है? तकरीबन वो कोई 80-90 किलो, 100 किलो। 80-90 किलो? हाँ, वो अपने जानवर करता है डेली। ये फ्रेश निकालते हैं, फ्रेश करते हैं रोजाना। ये देखें अब ये निकाल रहे हैं और मैं आपको दिखाता हूँ। और वैसे भी बहुत जो है ना पर भी दूर हाँ जी सर, ठीक है, हमने भी फिर फ्रेंड्स
अगे आए और जीरो एक बार के पैसे नहीं देंगे आज, अगली बार ही देखेंगे आज। फ्रेंड्स अभी ये मेरा दोस्त है सुहेब। फ्रेंड्स हम ईटिंग एरिया में पहुंच चुके हैं, अभी इधर खूब इंजॉय होगा इंशाल्लाह। और ये देखें आप, ये चप्पल कबाब है। तो फ्रेंड्स देखिए अभी हम शुरू कर रहे हैं और मैं भी शुरू कर रहा हूँ। ये देख सकते हैं फ्रेंड मेरे साथ। फ्रेंड्स काफ़ी दिनों के बाद मैंने कहा गाँव के साथ बाइक भी निकलते हैं तो आज इस रेस्टोरेंट और इस तरफ देखें सभी फ्रेंड। तो फ्रेंड्स अभी हमने खा लिए हैं चप्पल कबाब और फारिग हो गए हैं, तो अब मैं जा रहा हूँ दूसरी तरफ। बहुत शुक्रिया खान साहब। तो अब चलते हैं हम दूसरी तरफ, करवाता हूँ मैं वहाँ का भी आपको विजिट। तो चलते हैं मैं दिखाता हूँ आपको ये काबली पुलाव, यहाँ का वो भी बहुत मशहूर है। और अब चलते हैं वहाँ। तो फ्रेंड्स ये काबली पुलाव है यहाँ का, ये भी बहुत मशहूर है। ये देख सकते हैं ये गाजर का ये पीसीज हैं, ये गाजर के हलवे हैं। और ये देख सकते हैं आप गोश्त के ये पीसीज हैं, ये पुलाव के अंदर डाल के छोटे छोटे पीसीज दिए जाते हैं। और ये वाले भाई हैं, इनका पुलाव का ये वाला जो है ना। और खान भाई क्या हाल है, ठीक ठाक है? ये है वो कॉलेज जहाँ पे मैंने आना। फ्रेंड्स ये दसवीं का सबसे जो मशहूर कॉलेज है और इस कॉलेज की बहुत मशहूर बात है। अभी अंदर तो नहीं मैं जा सकता क्योंकि अभी कॉलेज लगा हुआ है, तो अभी मैं आपको दूसरी तरफ लेके चलता हूँ। चलते हैं दूसरी तरफ। तो फ्रेंड्स अभी मैं आया हूँ यहाँ पे गोलगप्पे खाने। यहाँ पे हम बहुत ज़्यादा गोलगप्पे खाया करते थे और बहुत मशहूर हैं इनके गोलगप्पे। तो मैंने सोचा फ्रेंड के साथ भी ये शेयर करता हूँ उससे। तो फ्रेंड अभी ये देखें ये गोलगप्पे तैयार हो रहे हैं। जैसे ही तैयार होंगे ये पानी है, खट्टा पानी जो होता है बहुत मज़ेदार बनता है ये। अभी हम दसके के पार्क में आए हुए हैं। ये बच्चों के लिए उन्होंने बनाया हुआ है और ये देख सकते हैं आप इस तरफ भी। और ये बच्चों के लिए है, सारे झूले बने हुए हैं। फ्रेंड्स ये चिड़ियों के घोंसले हैं। ये चिड़ियाँ जो हैं वो खुद बनाती हैं, अपनी चूंच के साथ बनाती हैं वो। ये बहुत मेहनत लगती है। ये एक जो घोंसला है ये बनने में तकरीबन 10-12 दिन लग जाते हैं। ये देखें अभी ये जब सर्दियाँ आती हैं वो ये खाली कर देते हैं और फिर वो कहीं और चले जाते हैं। देख सकते हैं बहुत खूबसूरत लगते हैं। तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ आज के ब्लॉग का आपको मज़ा आया होगा। अगर आपको फ्रेंड्स मज़ा आया तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए।
मिलता हूँ फ्रेंड्स मैं आपसे नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए फ्रेंड्स अल्लाह हाफिज, दुआ में याद रखिएगा। सी यू, बाय।